अच्छा, हाँ तो ऐसी क्या खास बात है कि आप इंतजार कर रहे थे? तो भले काम करिए जी, किसी रटके नहीं है, किसी ने छेद देनी है। अगर पॉलिटिशियन से ना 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 ना, बहुत अच्छे कार्य किए, खुले दिल के तो ये तन मन धन से इनके साथ है। जब तो खड़े हैं, जब बांट देखा दे। जय बांट दे। हाँ भाई देख सो गर्मी बहुत हो रही है, अर्मी की डाल बांट दे राजपाल। ना इसका खड़े नेताजी अचानक राजनीति के मैदान में बढ़िया है, ये कैसे? गर्मी को लग जी। भाई देख लो भाई, राजपाल लाटे के समर्थन में आप क्या कहें?